नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रिकल इन्फो चंद्रकांत चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यह डीटीएच बनाना बताऊंगा। इसमें दोस्तों अभी यह डीटीएच डेड है। आप देख सकते हो इसमें डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो दोस्तों देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है, किस कारण से यह डीटीएच बंद है। तो दोस्तों इसमें एसी वोल्टेज ठीक आ रहा है, 240 वोल्ट। डीसी आउटपुट चेक करते हैं। इसका ग्राउंड हो गया। इसमें दोस्तों 3.234 हो रहा है। यहाँ पर 22 वोल्ट है। तो दोस्तों इसमें वोल्टेज कम ज़्यादा हो रहा है। इसको कैपेसिटर को बदल कर देखते हैं। पहले इसका जो ड्राई शॉर्ट को ठीक करते हैं।
हम देखते हैं इसका वोल्टेज।